अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो अब भाइयों को मिलती रहेंगे। ये माशाल्लाह 7 खड़ी हैं बीतल और एक ब्रीडर माशाल्लाह खड़ा है मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। माशाल्लाह सारे 4 सेल हैं बिल्कुल। जिस महीने भी बीतल बकरियाँ रखनी है माशाल्लाह मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह ज़रूर रब्ता करें और बहुत ही प्यारी बकरियाँ आपको मिलेंगी। एक ब्रीडर है माशाल्लाह और ये बकरियाँ सारी पहले नंबर पे आ रही है माशाल्लाह। इसका प्रिंट देखें बिल्कुल छेरे कलर में माशाल्लाह। ये ब्लैक प्रिंट बीतल का करास है माशाल्लाह। देखें चीज़ ये देखें माशाल्लाह और सारी इसी से गब्बन है बिल्कुल। ये देखें माशाल्लाह। ये पहले नंबर पे आ रही है चीज़ देखें बिल्कुल माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ है। नकोड़ा देखें, झालर देखें माशाल्लाह इसकी। ये देखें नकोड़ा और झालर माशाल्लाह इसकी बिल्कुल एक नंबर चीज़ है माशाल्लाह प्योर। ये देखें पासा वाला ये चीज़ माशाल्लाह देखें बिल्कुल नायाब हीरे माशाल्लाह खड़े मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। सारा माल 4 सेल है बिल्कुल माशाल्लाह। ये देखें ये पहले नंबर पे है। दूसरी एक खड़ा हुआ और ये माशाल्लाह दूसरे नंबर पे है। इसकी लंबाई देखें, वेल देखें, नकोड़ा देखें माशाल्लाह। पासा पेरी चीज़ें देखें माशाल्लाह, क्वालिटी देखें बिल्कुल। लंबाई, वेल, हाइट, नकोड़ा माशाल्लाह इसका देखें और लंबाई, वेल, लेंथ देखें, गर्दन देखें माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं माशाल्लाह बिल्कुल। ये देखें ये दूसरे नंबर पे आ रही है। चीज़ देखें और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी क्वालिटी, खूबसूरत चीज़ें हैं माशाल्लाह। 3G और जगह और ये माशाल्लाह तीसरे नंबर पे आ रही है। इसका नकोड़ा देखें, लंबाई, वेल माशाल्लाह बिल्कुल ओके। ये देखें चीज़ें और देखें बिल्कुल नायाब हीरे चीज़ें माशाल्लाह। क्वालिटी, लंबाई, हाइट, वेल बिल्कुल ओके माशाल्लाह। ये तीसरे नंबर पे आ रही है। इसकी क्वालिटी माशाल्लाह चेक करें बिल्कुल आप, नकोड़ा चेक करें। ये देखें चीज़ें एक नंबर है माशाल्लाह। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। हमारे फार्म पे ज़रूर आए इंशाल्लाह और बहुत ही प्यारे जानवर आपको मिलेंगे। एक से बढ़कर एक चीज़ मिलेगी बिल्कुल नायाब हीरे मिलेंगे। ये तीसरे नंबर पे। चौथी और जगह दर्जी और ये माशाल्लाह चौथे नंबर पे। इसकी लंबाई देखें, वेल देखें, लेंथ देखें माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ है, ओरिजिनल चीज़ माशाल्लाह। चीज़ें देखें और क्वालिटी देखें बिल्कुल बहुत ही प्यारी क्वालिटी, अच्छी चीज़ें हैं माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह ये चौथे नंबर पे आ रही है। इसकी लंबाई देखें, वेल, लेंथ बिल्कुल ओके और नकोड़े चेक करें माशाल्लाह इनके आप। एक से बढ़कर एक चीज़ है बिल्कुल नायाब हीरे हैं माशाल्लाह। अच्छा दौड़ दो माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें। ये तो चौथे नंबर पे थी और ये माशाल्लाह शेरा प्रिंट बकरी खड़ी हुई है। देखें चीज़ ये 5वें नंबर पे। चीज़ें हैं, क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह। पासा को ये 5वें नंबर पे माशाल्लाह। इसकी लंबाई देखें, वेल देखें, नकोड़ा देखें माशाल्लाह बिल्कुल ओके। अच्छी हाइट है, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह, नकोड़ा बिल्कुल ओके शेरे कलर में और ये 5वें नंबर पे है माशाल्लाह। चीज़ और बिल्कुल अच्छी चीज़ है, क्वालिटी देखें शेरे कलर में बकरी है माशाल्लाह। 6वें और देगा और ये माशाल्लाह 6वें नंबर पे आ रही है। चीज़ देखें, क्वालिटी देखें माशाल्लाह, नकोड़ा इसका देखें बिल्कुल अच्छी हाइट है, लंबाई, लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके। चीज़ और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह। पास घुमाइना ये माशाल्लाह देखें ये 6ठे नंबर पे आ रही चीज़ माशाल्लाह। क्वालिटी देखें बिल्कुल बहुत ही प्यारी क्वालिटी है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है और ये माशाल्लाह 6ठे नंबर पे है। ये देखें चीज़ देखें, क्वालिटी बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, टॉप क्लास क्वालिटी में माशाल्लाह बकरी खड़ी हुई है। लंबाई, हाइट, वेल, ये डोर वापसी ये माशाल्लाह 6ठे नंबर पे है। 6वें नंबर पे माशाल्लाह। नकोड़ा बहुत अच्छा है माशाल्लाह। ये चीज़ देखें 7वें अख्तियार और ये माशाल्लाह खड़ी 7वें नंबर पे प्योर ब्लैक में माशाल्लाह। चीज़ देखें, नकोड़ा देखें, क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह एक नंबर चीज़ है। पासा कमाइना ये 7वें नंबर पे माशाल्लाह बकरी आ रही है। लंबाई, वेल, लेंथ माशाल्लाह, नकोड़ा बिल्कुल ओके है। खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। ये 7वें नंबर पे आ रही है। चीज़ और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी है और तैयार है सही दिखा बकरी। ये माशाल्लाह देखें बहुत ही प्यारी चीज़ है, ओरिजिनल चीज़ है माशाल्लाह। ये 7वें नंबर पे है माशाल्लाह और 8वें नंबर पे ये ब्रीडर खड़ा हुआ है माशाल्लाह। ये चीज़ देखें और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह और ये 8वें नंबर पर ब्रीडर आ रहा है। पकड़ लाला ब्रीडर दिखा, कान बैठे दिखा। ये माशाल्लाह ब्रीडर देखें, नकोड़ा देखें, लंबाई, हाइट, वेल बिल्कुल ओके है माशाल्लाह और ये चीज़ देखें, क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी है, टॉप क्लास क्वालिटी में माशाल्लाह ब्रीडर है। छोड़ मोहसन ये देखें ये एक बकरा है और माशाल्लाह 7 बकरी हैं। चीज़ें देखें, क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह बहुत ही प्यारी क्वालिटी में माशाल्लाह खड़ी है मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। ज़रूर आएँ और बहुत ही प्यारे जानवर आपको मिलेंगे और एक से बढ़कर एक चीज़ मिलेगी बिल्कुल नायाब हीरे माशाल्लाह मिलेंगे। चीज़ें और क्वालिटी देखें बिल्कुल माशाल्लाह बहुत ही प्यारी क्वालिटी, खूबसूरत चीज़ें हैं माशाल्लाह। अच्छी हाइट, लंबाई, लेंथ बिल्कुल ओके है माशाल्लाह सबकी। ये देखें चीज़ें और क्वालिटी ये देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें हैं माशाल्लाह। वजह छोड़ ये माशाल्लाह चीज़ें देखें और क्वालिटी बिल्कुल बहुत ही प्यारी क्वालिटी है माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। हाँ था